अस्सलाम वालेकुम। ज़्यादातर आजकल मौसम चल रहा है सर्द ठंडी हवाएं या मौसम चेंज हो रहा है। जैसे मौसम चेंज होता है तो बच्चों में बड़ों में खांसी ज़ुकाम पड़ जाता है। हम कहते हैं उसने दे दिया मुझे ज़ुकाम, उसने लगा दिया, खांसी उसने लगा दी। ये लगाता कोई नहीं है, ये सारा कुदरत की वजह से ही होता है। जब जिसने बीमार होना होता है तो वो हो जाता है। अब बात करते हैं ये क्यों होता है, इसका इलाज क्या है, इसका बेसिक इलाज क्या है, कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए हमें घर में। या अगर कोई बच्चा है तो उससे पूछते हैं यार हमें खांसी ज़ुकाम गला ये चीज़ें जा रही मतलब तंग कर रही हैं, बार बार हो रही हैं, कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करें। तो वो बेचारा बता नहीं सकता। बहरहाल आपने ये वीडियो देखनी है, इसमें कोई मैं झूठ नहीं बोल रहा, ना कोई नुकसान होगा आपको। बस आपने इस वीडियो पर अमल करना है और मेडिसिन नोट करनी है। पहले मेरी बात समझ लें, होता क्यों है। ये चीज़ें होती हैं वायरल। वायरल समझते हैं, वायरल जैसे मुंह पे दाने हो जाते हैं, ये भी वायरल है। वायरल मतलब जो हवाओं में इसके जरासीम वगैरह रहते हैं तो ये गले में भी इसी तरह चले जाते हैं। तो वायरल का कोई इलाज नहीं होता, होता है इसको कंट्रोल करता है, इसको ख़त्म नहीं करता। इसका जो इलाज होता है, या 3 दिन ये वायरस रहता है, या 5 दिन रहता है, या 7 दिन, या 10 दिन, या 14 दिन, कभी कभी ये फिर इस वायरस में अगर आपकी बीमारी की वजह से आपकी इम्यूनिटी आप कमज़ोर है तो काफ़ी इसका मसला बढ़ जाता है। मतलब कोई भी नुकसान कर सकता है हमारे गले का, नाक का, खांसी वगैरह या एलर्जी वगैरह है या मुंह पे दाने हैं। तो अब इसको कंट्रोल करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। कंट्रोल करने के लिए तो आप पैनाडॉल, पैरासीटामोल में कोई चीज़ लेंगे, या अगर आप इंजेक्शन लगाएंगे तो टिक्लोफेनेक सोडियम में इंजेक्शन लगाएंगे दर्द बुखार के लिए, ताकि ये कंट्रोल हो दर्द वगैरह। अगर एलर्जी वगैरह है तो एवन वगैरह आप इंजेक्शन लगाएंगे। अब इसकी आ जाती है मेडिसिन के बारे में, आपने मेडिसिन क्या इस्तेमाल करानी है पेशेंट को। अगर उसका है गला ज़्यादा ख़राब, ठीक है, ज़्यादा ख़राब, तो फिर आपने अज़िथमा की तरफ जाना है। अज़िथ्रोमाइसिन एक अच्छी एंटीबायोटिक है, मुख्तलिफ ब्रांड में मिलती है, जेटको, अज़िथमा, इसके रेथमो, एजोमैक्स, इस तरह मशहूर और भी ब्रांड है। आपने फार्मूले पर फोकस करना है। अज़िथ्रोमाइसिन 250 में भी होती है, 500 में भी होती है, सिरप में भी मिल जाती है। तो आपने ये चीज़ें इस्तेमाल करनी है। इसके साथ आपने पैनाडॉल वगैरह इस्तेमाल करना है। अगर आप ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते, ये मेडिसिन आप अफोर्ड नहीं कर सकते कि ये महंगी है, हम इतने पैसे कहाँ से भरें, तो फिर आपने क्या करना है कि विब्रामाइसिन के कैप्सूल लेने हैं, ठीक है। वही आपको सस्ते 30-40 रुपए में 7 से 8 मिल जाएंगे। वही आपने सुबह शाम में इस्तेमाल करने हैं 3 दिन या 5 दिन। अगर आपको स्टार्ट में यही नज़ला ज़ुकाम लग रहा है तो ये कोशिश करें, ये चीज़ें हो जाती हैं। दूसरा एक मैं बता रहा था, सुन रहा था क्लिप, तो उसने कहा जिसको एलर्जी वगैरह रहती है, खांसी नज़ला ज़ुकाम रहता है, जिसको खांसी नज़ला ज़ुकाम या किसी चीज़ से एलर्जी रहती है तो नाक बेहतर रहता है। तो उस चीज़ के लिए क्या करें, या उसकी नाक की हड्डी का मसला है या सांस में दुश्वारी वगैरह हो रही है, तो वो क्या करे, लंबा सजदा करे। मतलब ये से सवाब है, लंबा सजदा करे, जितना हो सकेगा वो अपना ठीक होगा। जितना उसका सजदा अल्लाह की तरफ जाएगा, कुदरत की वजह से भी ठीक होगा, सवाब का सवाब। वैसे सांस जो है सच की है, सांस में जब इंसान झुकता है उसकी दबाव वगैरह आता है, उससे एलर्जी वगैरह भी कम होती है और नाक की हड्डी वगैरह भी ठीक होती है। तो ये चीज़ें ज़्यादातर आप इस चीज़ पर अमल करें, ज़्यादा कोई मेडिसिन में न जाए। आपको कोई फ़ौरन मसला बना है तो आपने क्या करना है, थोड़ा सा कोई एंटी एलर्जी मेडिसिन इस्तेमाल कर लें, सिट्राजीन में कर लें, या एवल में दूर कम तक ही जाएँ, रिजेक्स वगैरह जो होती हैं, पैराडॉल इस्तेमाल करें। अगर फिर भी फ़र्क नहीं पड़ रहा 1 दिन के अंदर, फिर आपने विब्रोमाइसिन में चला जाना है। अगर इन चीज़ों से कंट्रोल ना हो तो फिर आपने अज़िथमा पर आ जाना है। फिर आपको अगर फिर भी आपकी एक इम्यूनिटी कमज़ोर है तो फिर आपको सेफ्ट्राइज़ोन वगैरह इंजेक्शन में चले जाते हैं, ऑक्सीडेल वगैरह जैसे होता है। तो इस तरह की जितनी चीज़ें आप जाएंगे, सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन, फोर्थ जनरेशन, इंजेक्शन बढ़ते जाते हैं, मेडिसिन बढ़ती जाती हैं। तो कहने का मतलब यही है, ये एक वायरल चीज़ें होती हैं, इस पर कंट्रोल किया करें, किसी को शिकवादार ना बनाया करें। और अगर आप किसी वीडियो को समझ आ गई हो तो अपने हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है। फ़िलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह के बाद शुक्रिया।